एसएससी सीएचएसएल 2018 का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आउट हो चुका है और ये रिजल्ट इतना टाइम बाद आया है। काफी कैंडिडेट इसका वेट कर रहे थे बेसब्री से। फाइनली अब इसका रिजल्ट आ चुका है और जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उसमें कितने कैंडिडेट पास किए गए हैं डीवी के लिए, ये मैं आपको आज बताने वाला हूं। और इससे फायदा ये होगा कि 2019 का जो टीयर 2 का पेपर फरवरी में हुआ था उसका जो रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं लोग, उनको मैं बताऊंगा कि कितने ज्यादा लड़कों जो आप लोग हो, आपका सिलेक्शन किस तरीके से हो सकता है, कितना ज़्यादा परसेंटेज है आपके सिलेक्शन का। तो इस रिजल्ट का हम आउटकम्स देखेंगे 2019 के कैंडिडेट के साथ मिला करके। तो चलो शुरुआत करते हैं अपने वीडियो को। उसके पहले मैं शिवशंकर तिवारी स्वागत करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम वॉरियर्स बिगिंस में। दोस्तों मैं यहाँ पर, आप मुझे फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर सकते हो। आपको मैं बता दूं कि मैं अपने चैनल पे अभी के टाइम पे बायोग्राफी का सीरीज लेकर के आ रहा हूँ, जिसमें मैंने अभी तक भगत सिंह और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे महान क्रांतिकारियों के वीडियो मैं लेकर के आया हूँ। इसके पहले मैंने स्वामी विवेकानंद और अटल बिहारी वाजपेयी के ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ। तो ये सीरीज आगे चलने वाला है काफी लंबा। जितने भी अपने फ्रीडम फाइटर हैं उन सबके बारे में डिटेल से मैं यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और वो सभी कैंडिडेट जो आगे किसी भी एक दिवसीय परीक्षाओं का एग्जाम देने वाले हैं, चाहे वो सीएचएसएल 2020 का एग्जाम हो या फिर एमटीएस, इसके अलावा सीजीएल या फिर कोई भी अदर एग्जामिनेशन जहां पर वनडे एग्जामिनेशन होता है, तो वहां पर इन सब से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। और खासकर अपने हीरो के बारे में जानना भी एक अपना प्राउड फीलिंग मोमेंट होता है। तो आपको भी अपने लीडर्स के बारे में जरूर जानना चाहिए, इसलिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि जब भी ये वीडियो अपलोड हो आप उसे देख सकें। वैसे बायोग्राफी ऑफ नेताजी सुभाष चंद्र बोस की वीडियो आज ही प्रीमियर 2 बजे हो जाएगी, तो ऐसे में आप इसे जरूर देखें। चलिए मैं बात करता हूँ आपके टेस्ट की। जो रिजल्ट आया है, एक्चुअली 2018 की जो टोटल वैकेंसी थी वो 5,789 थी, जिसमें से अभी जो डीवी हुआ है और डीवी के लिए जो लड़कों को बुलाया गया है उनमें 18,875 बच्चों को बुला दिया गया है। मतलब वैकेंसी 5,790 के आसपास थी और 18,000 से ज्यादा लड़कों को बुलाया गया। दैट मीन्स दैट कि 3 टाइम्स लड़कों को बुलाया गया जितनी वैकेंसीज हैं। यहाँ पर 3 गुना ज्यादा लोगों को बुलाया गया है। इसी का कंपैरिजन मैं 2019 वाले एग्जाम से करना चाहता हूँ, आप भी उसे देख सकते हैं। लेकिन इसके पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो रिजल्ट का डिक्लेरेशन हुआ है वो किस तरीके से हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एसएससी की वेबसाइट है, जिसको मैंने ओपन किया था और वहां से मैंने ये पीडीएफ डाउनलोड किया है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 एग्जामिनेशन सीएचएसएल 2018 डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट, ठीक है, फॉर द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ओके, डीबी के लिए बुलाया गया है। फिलहाल डीबी का कोई डेट तो नहीं दिया गया यहाँ पर कि कब डीबी होगा, बट इस मंथ के लास्ट तक ये डेट पता चल जाएगा। और एक चीज मैं आपको और बता दूं कि सीएचएसएल 2019 का टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉलिंग कब आने वाला है उसके बारे में भी मुझे पता चला है और उसके बारे में आपको जरूर बताऊंगा। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर देखना, कब तक आपका 2019 टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉलिंग लेटर कब आएगा, या फिर जो आपने टीयर 2 का एग्जाम दिया उसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, ये डेट्स मैं आपको बताने वाला हूं। तो फिलहाल आप देख सकते हो कि जो अदर देन सी एंड एजी होता है उसकी उसका जो कटअप यहाँ पे दिया गया है कि टाइपिंग टेस्ट का जो कटअप था, सारे कैटेगरी के लोगों का 7% एरर मिस्टेक यहाँ पे दिया गया है और यूआर के लिए 5% है। ठीक है, बाकी सबका 7% है। तो एक्चुअली यहाँ पर एससी के लिए 1, ओबीसी के लिए 3 और बाकी के यूआर के लिए 8 और टोटल 12 कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। और सी एंड ए जी में 1,145 लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पर भी 7% एरर था और साथ में यूआर के लिए 5% ओनली था। जबकि पीए और एसए की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा वैकेंसीज होती है, जिसकी वजह से यहाँ पे एरर रिडक्शन भी काफ़ी ज़्यादा, मतलब काफ़ी क्या ज़्यादा है एज कम्पेयर टू द अदर्स। ओके, तो यहाँ पर 10% रहता है और यूआर के लिए 7% एरर। अब ये एरर क्या होता है, एक्चुअली जब आप टाइपिंग करते हो तो आपको कुछ मिस्टेक्स रहते हैं, उन मिस्टेक्स को काउंटिंग करने का इलिश होता है कि इससे ज़्यादा अगर आप एरर करते हो तो डेफिनेटली यू विल नॉट क्वालिफाई, चाहे आपका टाइपिंग टेस्ट कितना भी ज़्यादा हो। ठीक है, तो इतने से ज़्यादा एरर नहीं करना होता है। इसके बावजूद यहाँ पे लोगों ने 17,718 कैंडिडेट यहाँ पे क्वालिफाई किए गए हैं। इनमें से बताया गया इंक्लूडिंग 76 कैंडिडेट हु अवेयर्ड द एग्जाम्स फ्रॉम द टाइपिंग टेस्ट। तो चलो, ये रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेरेशन हो चुका है, जिसमें से 3 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके ऊपर कुछ
कोर्ट्स का ऑर्डर था। तो इस ये सारी डिटेल यहाँ पे दी गई है। फाइनली आप यहाँ से जान सकते हो कि ऑल क्वालिफाइड कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू अपीयर इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। द शेड्यूल्ड फॉर द कंडक्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन विल बी अवेलेबल ऑन रिस्पेक्टिव वेबसाइट ऑफ द रीजनल ऑफिस ऑफ द कमीशन शॉर्टली। तो यहाँ पे शॉर्टली बता दिया गया है कि कब तक आएगा। मुझे उम्मीद है कि इस मंथ के लास्ट तक ये बता दिया जाएगा कि कब आपका डीवी होना शुरू हो जाएगा। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट मे बी विजिट वेबसाइट रेस्पेक्टिवली। तो आप टेंशन ना लो, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो। जैसे ही इस तरह का कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो डेफिनेटली मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्म कर दूंगा। द अबव सेड लिस्ट आर प्योरली प्रोविजनल एंड सब्जेक्ट टू द रिकमेंडेड कंडीशन फुलफिलिंग ऑल द एलिजिबिलिटी कंडीशन प्रिस्क्राइब फॉर द। एक्चुअली क्या होता है ना कि जब भी आपको डीवी देना होता है तो डीवी देने से पहले यहाँ पे फॉर्म दिया जाता है आपको। उस फॉर्म को आपको फिल करना होता है। आपका अपनी पोस्ट की जो प्रेफरेंसेज है वो फिल करना होता है कि किस पोस्ट को आप फर्स्ट प्रेफरेंस देते हो, किसको सेकंड देते हो और उसके बाद फर्दर आप किसको देना चाहते हो। ये सारी डिटेल वहाँ पे फिल करनी होती है। इसके अलावा आपका वेरिफिकेशन के लिए फोटोग्राफ, सिग्नेचर, हैंड राइटिंग, ये सारा फॉर्म फिलअप करवाया जाता है और जिसे आपको ठीक ढंग से करना चाहिए। जैसा आपने पहले के पेपर में सिग्नेचर किया है ठीक वैसा ही करना होगा, वही फोटो आपको लगानी होगी, तब जाके आपका एक अच्छे से डीवी हो पाता है। डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ कैंडिडेट इन स्किल टेस्ट विल बी अपलोडेड ऑन कमीशन वेबसाइट 15/6/2021। तो आज है 14, यानी कि कल के डेट में आपको इसे डाल दिया जाएगा। ओके, और ये जो डाला जाएगा ये 15 से लेकर के 30 तक रहेगा। इसके अंदर आपको इसे देख लेना होता है। अगर आप इसे देखने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से ये पूरा नोटिफिकेशन आपको डीवी के लिए दे दिया गया है और जितने भी लोग क्वालिफाई किए हैं कॉन्ग्रेचुलेसन टू यू गाइज। और बहुत अच्छे से डीवी दीजिए क्योंकि ये मौका बार बार नहीं आता है। आप डीवी के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, अगर आप उसके लिए आप मुझे बताते हो, कमेंट करके बताते हो, तो मैं डेफिनेटली वो चीज़ें लेकर के आऊँगा कि डीवी में कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको ले करके जाने चाहिए, किन किन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है ना। तो ये सारी, और आपके डॉक्यूमेंट में किसी तरह की एरर है तो उसको किस तरीके से आप करेक्ट करा सकते हो, ये सारे डिटेल्स के बारे में वीडियो लेकर आऊँगा। आप मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि 2019 की वैकेंसी के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है। एक्चुअली 2019 की जो वैकेंसी थी उसमें 10,415 टोटल वैकेंट सीटें हैं। और आपको पता होगा कि टीयर 1 का जो एग्जाम था वो 2020 अक्टूबर में कंप्लीट हो चुका था। एक्चुअली 19 में 2020 में ही मार्च में हो रहा था, लेकिन वो पोस्टपोन्ड हो गया था और अक्टूबर में कंप्लीट कराया गया था। ठीक है, तो इस एग्जाम में जो इसका रिजल्ट आया था जनवरी को, और इसमें कुल कैंडिडेट 44,856 लोग क्वालिफाई किए थे। इसके बाद इसका जो टीयर 2 का जो पेपर हुआ था फरवरी में हो गया था, 14 फरवरी को हो गया था ये पेपर। तो फाइनली जब ये पेपर हो गया था उसके बाद अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया है। लेकिन अभी एक रिसेंट कॉल हुआ था एसएससी में जहां से पता चला है कि इस मंथ के लास्ट तक यानी जून के लास्ट तक इसके रिजल्ट की डेट बता दी जाएगी। तो आपके लिए भी कॉन्ग्रेचुलेशन की अब आपका रिजल्ट का डेट आने वाला है। और जैसे ही रिजल्ट का डेट आ जाएगा तो डीवी के लिए भी वहां पे नोटिफिकेशन जरूर दे दिया जाएगा। और आपको बता दूं कि यहाँ पर ज़्यादा चांसेज हैं, कट ऑफ थोड़ा सा कम रहेगा क्योंकि यहाँ पर कैंडिडेट जो है 44,000 क्वालिफाई किए हैं टीयर 1 में, जबकि आपको ने देखा कि 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे सीट्स वैकेंट है। तो अगर 3 गुना की बात करें, जैसा कि 2018 में 3 टाइम्स को यहाँ पे बुलाया गया डीवी के लिए, तो यहाँ पर भी लगभग 31,245 लोगों को बुलाया जाएगा। कुल मिला के अंतर देखा जाए तो मात्र 13,000 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सिलेक्शन से बाहर किया जाएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली जो भी कैंडिडेट होंगे जिनके भी कट ऑफ थोड़ा सा, कट ऑफ से 10 या 15 नंबर ज़्यादा रहते हैं, उसके रेंज में अगर आप है, अगर आप कट ऑफ से 10 या 15 नंबर ज़्यादा है तो डेफिनेटली आपको डीवी के लिए बुला लिया जाएगा। तो ऐसे में आपके लिए एक सुनहरा मौका है। और अभी आप टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस करना जरूर शुरू कर दें, क्योंकि अगर आप टाइपिंग प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो 1 महीने में ऐसा कुछ भी पॉसिबल हो नहीं पाता। तो टाइपिंग में आप अपना जो भी हिंदी या इंग्लिश करना चाहते हो उसको आप स्टार्ट कर दो। तो दिस इज एंड ऑफ दिस वीडियो। और बाकी और भी कोई क्वेरी होगी तो जरूर आप मुझसे पूछिएगा। एक बार दोबारा बताना चाहूंगा कि ये जो बायोग्राफी का मैं सीरीज लेकर के आ रहा हूँ आप इसे जरूर देखो। इससे काफी अच्छा नॉलेज और अपने आप को, अपनी जो हीरोज हैं, जो फ्रीडम फाइटर हैं, उनके बारे में आपको जानने का मौका मिलेगा। काफी इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप इसे जरूर जाकर देखें। अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, प्ले लिस्ट में जाओ, वहां पर मैंने बायोग्राफी का लिस्ट बना के रखा है, उसमें आप जाकर के ये वीडियोज
अभी आप देख सकते हो। इसके अलावा फर्दर अगर किसी फ्रीडम फाइटर या किसी भी पॉलिटिकल लीडर्स या फिर कोई भी ऐसा बिजनेसमैन जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हो तो डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताओ। उनके ऊपर प्रॉपर एनालिसिस वीडियो मैं लेकर के आऊंगा। इसके अलावा एसएससी सीएचएसएल रेलवे या फिर किसी भी वनडे एग्जामिनेशन की तैयारी करते हो जहां पर स्टैटिक जीके वगैरह पूछा जाता है तो उससे रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करता हूं। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए और अपने एग्जाम का प्रिपरेशन करते रहिए। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।